दुनिया। Two hours later. रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं कर। पूरे राजी लेके कबड्डी के मुकाम में बहुत दिलचस्प कबड्डी शशाद पालू जानवी पालू उधर बोली हुई कैची है बल्ले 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 वसीम बल्ली के बल्लियां हाथ में लगी रहती है कदे भी टट तकदी रहती है हौसला के छाती में गरूर चाहिए कदे भी निशाने जवानी होते हौसला के छाती में गरूर Jafi Indra, Jafi Indra, Red Indra, Jafi Indra, Indra. कालू अगले बंदे अरफान शेख हसनैन बलोच अरफान शेख टोबा टेक पकड़ी पकड़ी कर गया पाई शाबाश बेटा में दंद नू कीड़ा लगा कीड़े वांग चपड़ गया जोग बन गया जाफी नंबर कर गया 19 हां पुलवाया श्री रमदा जवानी खेलती है जवानी खेलती है मुंडे दी सो बल्ले बल्ले कराएगा हुणे जाफी मोरे 4 फैसलाबाद दा केड़ा मुंडा हौसला करदा भाई केड़ा मोरे हुंदा केड़ा मोरे हुंदा ये की गल बन गई है जियो राजपूता राणा भागो कप्तान टोबा टेक सिंह नंबर का कर गया दाफा चार इंतजार है बेड़ा बंदे खुदा है नौन वाला ना खुदा तू नहीं ना खुदा मैं नहीं चलना फेर क्यों नहीं आ गया उधर टच मारे है और देखना मैंने गल की बनती सदके जियो राणा शहजाद भालू और नंबर का दाफा कर गया मुंडा पॉइंट टोबा टेक सिंह खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया।